बिग बॉस रे मोटा देखा जाउथिबा शहनाज एबे स्लिम ट्रिम से ब्रेकफास्ट रे मुगो दोसा किंबा मेथी परोटा खाती। या व्यतीत लंच रे पुष्टिकर खाद्य डाली एवं घिओ रुटी गजा सलाड खाती। संध्या रे घिओ रे भजा मखाना खाइबा को पसंद करती। निजर चुलबुले अंदाज पाई समस्तक हृदय रे राज करती अभिनेत्री शहनाज गिल। पंजाब रो कैटरीना कैफ नाम रे परिचित शहनाज एबे खूब चर्चा रे अछंती। दिनको दिन बढ़िबारे लागिछि शहनाज को लोकप्रियता। शहनाज को लोकप्रियता एवं तांकर चुलबुली अंदाज रे लक्ष लक्ष प्रशंसक फिदा। केवल सेतिकी नुहे, तांको कथा कहबा शैली समस्तंकु आकर्षण करे। कोटिपति अभिनेता को डेट करुछंती अभिनेत्री शहनाज गिल। खूब शीघ्र हेबे बहु बोली चर्चा जोर धरिछि। अभिनेत्री शहनाज सिंगर एवं प्रोड्यूसर मध्य होई सारिलेडी। तांको फिल्म एक कुड़ी हॉल रे धूम मचाउछि। फिल्म प्रमोशन समय से निज पर्सनल एवं प्रोफेशनल लाइफ विषय रे आलोचना करिसंती। एई कथावार्ता समय से निज विवाह को नै कहिसंती जे मु प्रेम विवाह करिबि, काहींकि मते मो परी पुओ दरकार, मो माँ मो परी पुओ खोजी पारिबे नाही। या अभिनेत्री जनक एहा मध्य कहिसंती कि मु विवाह परे मो स्वामी को लुचेई रखिबि, काहींकि मु चाहू नाही कि दुनिया मो स्वामी को देखु। शहनाज को जेतेबेले पचरा कला कि कोन केबे तुम हृदय भांगिछि, ए प्रश्नर उत्तर रे से कहिथिले कि नाही, मते प्रेम हुए नाही, एथिपई मो हृदय केबे भी भांगी न थाए। चर्चा हेउछि कि शहनाज राघव जुएल को डेट करुछंती, किंतु से राघव को सह डेटिंग चर्चा को नै कोनोसी प्रतिक्रिया देई नाहंती। हेले एतिके कहिसंती कि से प्रेम विवाह करिवे। ब्यूरो रिपोर्ट, एटीवी ओडिशा लाइव।